हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। जानती हो, तुम्हारी शादी की बात मेरे दिल को बार बार व्यथित कर देती है। ऐसा महसूस होता है मानो मेरे सीने पर कोई भारी भरकम पत्थर रख दिया गया है, जो मुझे सांस तक लेने में कष्ट दे रहा हो। हर सांस के साथ यह एहसास गहराता जाता है कि तुम अब मेरी नहीं किसी और की हो गई हो। यह जानते हुए भी कि तुम्हारी खुशी इसी में है, मेरा हृदय इसे स्वीकार नहीं कर पा रहा है। हर बार जब भी यह ख्याल मेरे मन में कौंधता है तो मेरा दिल एक अजीब सी बेचैनी से भर जाता है। ऐसा लगता है जैसे मेरी धड़कनें ही धीमी पड़ गई हूँ, जैसे मेरी सांसें ही रुक गई हूँ। तुम्हारी शादी की बात सुनकर ऐसा लगा जैसे मेरी दुनिया ही उजड़ गई हो। एक पल के लिए तो मैं सोच भी नहीं पाया कि अब मैं क्या करूँगा, तुम्हारे बिना मेरा जीवन कैसा होगा। इस कल्पना मात्र से मेरी रूह कांप उठती है, जैसे एक प्यासे को रेगिस्तान में पानी का स्रोत दिखाई दे और जब वह वहां पहुंचे तो पाए कि वह बस एक मृग तृष्णा थी। अब तुम मेरी स्मृतियों का हिस्सा और एक मधुर स्मृति बनकर रह गई हो, जैसे कोई मनोहर स्वप्न जिसे देखकर आंखें खुल गई हों और बस उसकी यादें ही शेष रह गई हों। याद है जब हम पहली बार मिले थे, वो पहली मुलाकात, पहली नज़र, पहली मुस्कुराहट और फिर धीरे धीरे हमारा प्यार भी परवान चढ़ता गया। हर एक शाम, हर एक मुलाकात, हर बात, हर एक पल को हमने अपने प्यार से सजाया था। तुम्हारी आंखों में डूबा हुआ मेरा अश्क, तुम्हारे होठों पे सजी मेरी मुस्कान, तुम्हारी जुल्फों में उलझे हुए मेरे ख्वाब, वो सब कुछ आज भी मेरी आंखों के सामने घूम रहा है। तुम अब किसी और के घर की लक्ष्मी और किसी परिवार की रोशनी और किसी माँ बाप की लाडली पुत्रवधू बन चुकी हो। अब तुम किसी ऐसे व्यक्ति का हाथ थामे हुए हो जिसे तुमने अपना जीवन साथी चुना है। किसी के जीवन साथी का दर्जा पा चुकी हो तुम, किसी की दुनिया का हिस्सा बन चुकी हो। अब तुम मेरी नहीं किसी और की हो गई हो। यह एहसास मुझे अंदर ही अंदर तक तोड़ रहा है। जानती हो, जब मैंने तुम्हें लाल जोड़े में सजा देखा और तुम्हारे चेहरे पर सजी उस खुशी को देखा तो एक पल के लिए तो मैं भूल ही गया कि यह खुशी मेरी वजह से नहीं बल्कि किसी और की वजह से है। मैं समझता हूँ कि तुम्हें मुझे भूल जाना चाहिए। अतीत में खोए रहने से क्या लाभ। तुम्हारे लिए एक नया जीवन प्रारंभ हो चुका है। अब नए रिश्ते हैं, नई जिम्मेदारियां हैं, नई खुशियां हैं। तुम्हें उस घर की लक्ष्मी बनना है, उस परिवार की बेटी बनना है, उस घर को अपने प्यार से सजाना है, एक नई शुरुआत करनी है, जीवन में नए रंगों को भरना है। तुम्हें अपने वर्तमान पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, अपने भविष्य को अपने जीवन साथी के साथ ही मिलकर संवारना चाहिए। भूतकाल में खोए रहने से ना तो तुम्हें कुछ प्राप्त होगा और ना ही वो तुम्हारे वर्तमान को खुशहाल बना पाएगा। लेकिन सच कहूँ तो मैं आज भी वही रुका हुआ हूँ जहाँ तुम मुझे छोड़कर चली गई थी। तुम्हारे बिना मेरी दुनिया मानो थम सी गई है। हर तरफ एक सन्नाटा पसरा हुआ है, जैसे सब कुछ नीरस हो गया है। तुम्हारे बिना यह दुनिया मुझे वीरान लगती है, जैसे कि कोई रेगिस्तान जहाँ दूर दूर तक बस रेत ही रेत हो। तुम मेरे जीवन का वो संगीत थी जो मेरे जीवन में रस घोलता था। तुम वो खुशबू थी जो मेरे जीवन को महकाती थी। जब तुमने कहा था सुनो मेरी शादी तय हो गई है, तुम्हारी वह आवाज़ आज भी मेरे कानों में गूंजती है और मेरा हृदय पीड़ा से भर जाता है। तुम्हारी आवाज़ में छुपी वह खुशी, वह उत्साह, वह उमंग मुझे हर बार यह याद दिलाती है कि तुम किसी और के साथ अपनी नई जिंदगी शुरू करने के लिए कितनी आतुर हो। हर बार तुम्हारी वह आवाज़ सुनकर ऐसा प्रतीत होता है मानो हजारों खंजर मेरे हृदय में भेद छेद कर रहे हो। तुम्हारे बिना तुम्हारी यादों को भुलाने की कोशिश में मैं हर दिन धीरे धीरे टूट रहा हूँ। हर दिन यह एहसास मुझे अंदर ही अंदर खोखला करता जा रहा है। तुम्हारी यादें आज भी मेरा दामन थामे हुए हैं, हर पल तुम्हारी उपस्थिति का एहसास कराती हैं, हर क्षण तुम्हारी कमी का एहसास दिलाती हैं। जब मैं अकेला होता हूँ तो तुम्हारी यादें मेरे पास आकर मुझे घेर लेती हैं, मुझे उस समय में ले जाती हैं जब हम साथ हुआ करते थे। वो तुम्हारी हंसी की गूंज, तुम्हारी प्यारी शरारतें, तुम्हारी आंखों का काजल जिसमें मेरी पूरी दुनिया बसती थी, तुम्हारे होठों की मुस्कान जो मेरे लिए तो सबसे अनमोल उपहार हुआ करती थी। बस कुछ ऐसे जैसे कल की ही बात लगती है। काश मैं समय को पीछे मोड़ पाता, तुम्हें अपने पास हमेशा के लिए रोक पाता। काश मैं उस समय में वापस जा पाता जब तुम मेरे साथ थी, जब हम साथ साथ हंसा करते थे, जब हम एक दूसरे की आंखों में खोए रहते थे। काश मैं तुम्हें वह सारी खुशियाँ दे पाता जिसकी तुम हकदार हो। पर शायद नियति को कुछ और ही मंजूर था। शायद हम एक दूसरे के लिए
बने ही नहीं थे। शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। शायद हमारी राहें यहीं तक की थीं। अब तो ईश्वर से यही प्रार्थना है कि तुम्हें दुनिया की सारी खुशियाँ प्राप्त हो, तुम्हारी हर एक अभिलाषा पूरी हो। ईश्वर तुम्हें ये सारी खुशियाँ दे जो मैं तुम्हें देना चाहता था, जो मैं तुम्हें देना चाहता हूँ। तुम्हारी मुस्कान ही मेरी खुशी है, तुम्हारी खुशियाँ ही मेरी कामयाबी हैं। दोस्तों, एक प्रेमी के द्वारा अपनी प्रेमिका के लिए लिखे गए इस पत्र के बारे में आपके क्या विचार हैं, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको यह लेख अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। धन्यवाद।